नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर कृष्णा प्रताप। दोस्तों, अगर आपको खांसी जुकाम है, नाक से पानी आ रहा है, छींकें आ रही हैं, गले में दर्द हो रहा है, उसकी वजह से फीवर आ जा रही है, उसके लिए हम बहुत ही अच्छे होम्योपैथिक मेडिसिन लेकर आए हैं। दोस्तों, आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों, बात करते हैं मेडिसिन के बारे में। मेडिसिन का नाम है एकोनाइट। आप इसको 2-2 बूंद 3 टाइम लीजिए। देखेंगे 1 से 2 दिन कंटिन्यू करने के बाद आपका सर्दी जुकाम या फीवर आ रहा तो वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। आपको जुकाम है, 1-2 बार लेने से ही इसको रिलीफ मिल जाएंगे, लेकिन आप इसको 2 दिन तक कंटिन्यू कर देंगे ताकि पूरी तरह से आपकी जुकाम की सिम्टम है या फीवर की सिम्टम है पूरी तरह से ठीक हो जाए। थैंक यू।